खाना शुरू करते वक्त बहुत से लोग एक ऐसी गलती करते हैं जिसे अल्लाह के रसूल ने साफ मना फरमाया है। आपने भी अक्सर ऐसा किया होगा, प्लेट सामने आई और आपने सीधा बीच से खाना शुरू कर दिया। लेकिन सच ये है कि यही छोटी सी आदत आपके खाने से एक बहुत खास चीज कम कर देती है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब खाना रखा जाए तो उसके किनारों से खाओ और उसके बीच को छोड़ दो, क्योंकि बरकत उसके बीच में नाजिल होती है। अब खुद सोचिए, जहाँ बरकत उतरती है, अगर हम वहीं से खाना शुरू कर देंगे तो क्या खाने में बरकत बाकी रहेगी?